सुप्रीम कोर्ट की इजाजत के बगैर किसी खानगी मिल्कियत पर नहीं चलेगा बुलडोजर। मुख्तलिफ रियासतों में बुलडोजर कार्रवाई पर अदालत उज़्मा की नाराजगी, मुल्क भर में 1 अक्टूबर तक पाबंदी। जी हाँ नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने मुख्तलिफ रियासतों में हो रही बुलडोजर कार्रवाई पर नाराजगी जाहिर करते हुए एक बड़ा इक़दाम उठाया। अदालत उज़्मा ने बुलडोजर एक्शन पर पूरे मुल्क में पाबंदी लगा दी, जो कि आइंदा समाअत 1 अक्टूबर तक जारी रहेगी। अदालत का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की इजाजत के बगैर किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी पर बुलडोजर चलाने की कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, यानी कि ये हुक्म इम्तना अवामी सड़कों, फुटपाथों, रेलवे लाइनों से मुल्हक या अवामी मुकामात पर गैर कानूनी तामीरात पर नाफिज नहीं होगा। आज बुलडोजर एक्शन से मुतालिक अर्जी पर समाअत करते हुए अदालत ने इस तरह की कार्रवाई की तारीफ किए जाने पर सवाल खड़ा किया। अदालत ने कहा कि ये तारीफ व तौसीफ रुकनी चाहिए। आइंदा हुक्म तक मुल्क में कहीं भी मन मानी तरीके से बुलडोजर की कार्रवाई पर रोक लगाई जा रही है। अदालत इस सिलसिले में गाइडलाइन जारी करेगी और आइंदा समाअत 1 अक्टूबर को होगी।